फैक्ट नंबर 1, चमगादड़ एक लौते स्तनधारी प्राणी है जो उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, किसी भालू के दांतों में छोटे छोटे छल्लों की माइक्रोस्कोप की सहायता से गणना करके उसकी आयु का अंदाज लगाया जा सकता है। फैक्ट नंबर 3, लगभग हर साल 1000 पक्षी शीशे वाली खिड़कियों से टक्कर होने के कारण मरे जाते हैं। फैक्ट नंबर 4, हर साल सिर्फ चीन में ही 4 मिलियन बिल्लियां खाई जाती है। फैक्ट नंबर 5, हाथी लेटकर नहीं बल्कि खड़े होकर ही सोते हैं। फैक्ट नंबर 6, एक समुद्री फ्रिल शार्क का गर्भकाल 3 से 5 साल तक का होता है। फैक्ट नंबर 7, दक्षिण अफ्रीका के जंगलों में आज भी घोड़े बहुत ही बड़े झुंडों में पाए जाते हैं। एक झुंड में एक नर और कई मादाएं रहती है।